गाइस अस्सलाम वालेकुम। एनिमल प्लैनेट में एक बार फिर खुशामदीद कहता हूँ आपको। मैंने इससे पहला जो टॉपिक था बनाया था वो सेटअप पर बनाया था इनके, और उसमें ये बताया था कि इनको अलग-अलग सेटअप दिया जाए, अलग-अलग केजेस में बंद किया जाए तो ज़्यादा बेटर रहता है। उसमें वो इनके लड़ाई झगड़े भी नहीं होते और अपनी ब्रीडिंग जो है वो मुसलसल जारी रखते हैं। अच्छा, अब मैं दोबारा वीडियो इस वजह से बना रहा हूँ क्योंकि जो मैंने लाकर नया सेटअप बनाया था, अब तो खैर थोड़ी देर हो गई है, तो अब इन सब पेयरों ने ब्रीडिंग कर ली है। जो फीमेल्स हैं वो केजेस अपने बॉक्सेस में ज़्यादा टाइम बॉक्सेस में स्पेंड करती हैं, यानी कि मछलियों में जो मैंने लगाई हुई हैं। और जो फीमेल बाहर आती है वो यहाँ तो कुछ खाने के लिए और यहाँ पीने के लिए आती है, के अलावा बावजूद मुश्किल ही आती है। एक दो पेयर हैं जो मेरे अभी इन्होंने क्रॉस नहीं किया, इंशाल्लाह वो जल्द से जल्द क्रॉस कर लेंगे। मैं आपको अपने जो पेयर हैं वो करीब से भी दिखा देता हूँ। ये देखें, ये ज़रा सुबह का टाइम है, इस वजह से ज़रा सी ना ठंड महसूस कर रहे हैं। वो कोई मसला नहीं है, इंशाल्लाह ये ठीक हो जाएंगे। ये एक पेयर, एक ये पेयर है, ये देखिए एक ये पेयर है, वो देखिए माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत व्यू नज़र आ रहा है। और इसके अलावा इसकी फ़ीमेल भी केज में है, मटकी में। और एक ये पेयर है, वो देखें। इसमें मैंने दो पेयर छोड़े थे जिसकी वजह से एक पेयर जो है वो ब्रीडिंग शुरू कर दी है, वो मटकी में है, और दूसरा पेयर जो है बाहर है। इंशाल्लाह ये जल्द ब्रीड कर लेगा। एक पेयर ये है, ये देखें, ये भी मटकी के आगे बैठा है, ये भी जल्दी चला जाएगा। और एक पेयर ये है, इसकी भी फीमेल वो मटकी में नज़र आ रही होगी आपको, वो बैठी है। उसके अलावा एक ये पेयर है, इसका मेल भी बाहर है और फीमेल मटकी में है। ओके, उसके बाद ये लव बर्ड है, मैं आपको लव बर्ड भी दिखा देता हूँ। वन सेकेंड, वो देखें, उन्होंने शायद कोई अभी अंडा नहीं दिया। खैर ओके, ओके गाइज़, इस तरह की मज़ीद वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। और इसके अलावा जो मेरे पास मज़ीद जो और भी दूसरी डिफरेंट थिंग्स हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा और शो करवाऊंगा। मेरे पास पिजन्स भी हैं, स्टेट वाले और टेडी, और इसके अलावा दूसरे भी हैं। हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, कमेंट करें, और अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।